दोस्तों, यह गाड़ी किस पुल को पार कर पाती है, देखते हैं। पहले पुल को टू या पार नहीं कर पाई, देखते हैं। दूसरे को नहीं, दूसरे को भी या पार नहीं कर पाई। तीसरे पुल को टू या पक्का पार कर लेगी, नहीं आईएसी भी नहीं कर पाई। चौथे को या करती है या नहीं, देखते हैं। नहीं भाई, या चौथे को भी पार नहीं कर पाई। पांचवा पुल कौन सा आएगा? आईएसी टू या पक्का जरूर पार कर लेगी। बिल्कुल सही, पार कर लिया। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।